नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? मैं आशा करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे। आज मैं आपको ऐसी मिक्सचर के बारे में बताने जा रहा हूँ, जैसे कि आप देख रहे हैं कि गर्मी ख़त्म हो रही है, धीरे-धीरे हम सर्दी की ओर बढ़ रहे हैं। तो नॉर्मली आमतौर पर हर घर में किसी को खाँसी-जुकाम बना ही रहता है। तो उसके लिए मैं ऐसा मिक्सचर बता रहा हूँ, जिसको किसी भी तरह की खाँसी हो, वो इसको ले सकते हैं। इसका नाम है वीजल कंपनी का मिक्सचर करके आता है। सिरप इसकी 10 ml सुबह, 10 ml दोपहर, 10 ml शाम को लेना है। 3 बार लेना है और बच्चों को अगर देते हैं तो 5-5 ml दिन में 3 बार देना है। जिससे आप देखेंगे कि बहुत ही जल्दी आपको अच्छे रिज़ल्ट देखने को मिलेंगे। धन्यवाद।